Good morning, everybody. Glad to have the videos on. I'd like to talk to you all for a couple of minutes. चलो कैसी पढ़ाई चल रही है बेटा? सब तीनों सब्जेक्ट हैंडल हो पा रहे हैं? ओके, या ऑन एन एवरेज हाउ मेनी ऑफ यू आर गेटिंग इन बायोलॉजी 340 and above? Put your names in the chat box. 340 and above consistently in all papers. I'm not talking of NCERT paper, I'm talking of conceptual paper. NCERT mein to bahut jan ko milega. Conceptual paper. Himil, Riya, Samriddhi, Hetvi, Danish, Shwini, Prakruti. Okay, chalo. These are good scores that you are getting. 340 and above in our conceptual paper is good. Even 330 and above in the conceptual paper is quite good. 330 and above is also a decent score. In the NCERT papers, which are pickup lines from the NCERT, you should get around 345 to 350 at least. Because that is what is expected in the NEET exam. Majority questions will be pickup lines from the NCERT. So you are doing the vivas for that with Amita ma'am. So I hope every line and word is getting covered and you perfect the NCERT. NCERT perfect karo. Concepts हम लोग लेक्चर में समझ से जाएंगे. अभी तो हार्डली कुछ बचा है. We have biotechnology and principles and applications of biotechnology. तो ज़्यादा कुछ बचा नहीं है. But learning will be over very soon, and then it will be all about tests and tests. आपकी बहुत सारी टेस्ट होती रहेगी. I think Vishal sir has finished his portion, has he? Vishal sir का portion हो गया. What about Arif sir? Has Arif sir finished his portion? He's almost done. कुछ कितने लेक्चर बाकी है? तीन लेक्चर बाकी है. वी विल कीप इट मंडे टू मंडे. थर्सडे जो 4:30 वाला लेक्चर है ना, वो हम लोग नहीं रखेंगे. हम लोग मंडे टू मंडे मुझे थोड़ा प्रोलॉन्ग करना है. आई वांट टू प्रोलॉन्ग इट अ बिट बिकॉज इतना जल्दी भी खत्म नहीं करना है. सो वील जस्ट हैव वन और टू, वील गो लिटिल स्लो सो यू हैव एनफ टाइम टू स्टडी ऑल्सो. ओके, सो वील फिनिश इट ऑफ बट अ मैटर ऑफ अबाउट 2-3 weeks एंड योर सिलेबस विल बी ओवर. उसके बाद पेपर्स पेपर्स एंड पेपर्स. वी हैव सम superb papers left for you. आपको solve करने को मजा आने वाला है और बहुत जल्दी आपका एक बड़ा test होने वाला है. A big test of about 10 chapters, then another big test of 10 chapters, another big test of 10 chapters, ऐसे 10-10 chapters के कुछ test रखेंगे. उसमें आपके क्या marks आएंगे मुझे ये देखना है, क्योंकि एक एक chapter में तो सबको आ जाते हैं अच्छे marks. बट जब वॉल्यूम बढ़ जाएगा देन आई वॉन्ट टू रियली टेस्ट योर मेमोरी, तो वहां मजा आने वाला है. सो वी विल एंजॉय दैट. चलो देखते हैं. बट यू ऑल आर डूइंग वेल. ऑल इन ऑल आई एम वेरी हैप्पी विथ योर रिपीटर्स बैच. इट इज अ सुपर्ब बैच. मोस्ट ऑफ यू आर गोइंग टू क्रैक द नीट एग्जाम. वेरी फोकस्ड. आई थिंक दिस इज वन ऑफ द बेस्ट रैंक इंप्रूवमेंट बैच वी हैव. इतने सालों में मुझे इतना मजा नहीं आया है. I'm enjoying teaching you on the laptop more than I'm enjoying teaching live classroom lecture. Because response is superb. Sab log pad rahe hai. None of you sound demoralized or bored. Aisa kisi ka lag nahi raha hai. Sab mast participate karte hai. Lectures mein bhi maza aata hai. Tests, vivas achhe ho rahe hai. Amita ma'am was telling me that few students are attending. So that is one complaint I have for y'all. That many of you are not attending the vivas, which is not good. Few of you are attending, but whoever is attending is giving very good answers.
आई वुड हैव एक्सपेक्टेड मोर ऑफ यू टू टेक द वाइवा बिकॉज आपकी एनसीईआरटी परफेक्ट होती है ना उसमें, और वही तो सबसे इम्पोर्टेंट है. तो जितने भी चैप्टर्स है ना उसकी वाइवा अटेंड कर लेना. इट टेक्स वन आवर बट व्हेन समबडी एल्स इज ऑल्सो आंसरिंग आपका वो मेमोराइज होते जा रहा है. तो वाइवा को अटेंड कर लेना, जितने भी अभी दो तीन वाइवा बाकी है उन चैप्टर्स को अटेंड कर लेना. डोंट स्किप दोस वाइवा, इट इज वन आवर. एक घंटे में आप लोग क्या इतना एक्स्ट्रा पढ़ लेने वाले हो, लेकिन एक बार बराबर से पढ़ के वो वाइवा दे दिया तो यू आर कॉन्फिडेंट कि मेरा वो चैप्टर एनसीईआरटी से एकदम परफेक्ट हो गया. हाँ, तो ऐसे सब वाइवास अटेंड कर लेना. एंड अमिता मैम इज रियली गुड, शी टेक्स वेरी गुड केयर ऑफ इंट्रिकेट डिटेल्स एंड दैट विल रियली हेल्प यू आउट. चलो ठीक है, सो वी नाउ बिगिन विद बायोटेक्नोलॉजी एंड we will be going into the details of DNA recombinant technology today. Very important topic. NEET में ये बहुत बार पूछते हैं. चलो इसको analyze करते हैं. Hello sir. Yeah. Sir, lecture के बाद आप एक दो तीन मिनट रुक सकते हो. Paper का एक question था, उसमें एक doubt आया था. Like हाँ तो कर लेंगे ना बेटा, definitely. Okay. Yeah. After the lecture, we will immediately do it. No issues, beta. Done. So we have the history of biotechnology. Herbert Bayer naam ke ek scientist ne a couple of restriction enzymes, restriction endonuclease enzymes, E. coli bacteria se isolate kiye the. So Herbert Bayer found out restriction endonuclease enzyme. He observed that these enzymes have the capability of cutting DNA strand in a particular fashion, which is known to be called as sticky ends. So sticky ends bante hai. How does the restriction endonuclease enzyme cut? Samjho ye ek plasmid hai. Restriction endonuclease enzyme will cut like this. And ये प्लाज्मिड के अंदर एक स्टिकी एंड आ गया. तो ये प्लाज्मिड के अंदर एक स्टिकी एंड आ गया और ये दूसरा स्टिकी एंड आ गया. सो दिस इज वन स्टिकी एंड, दिस इज अ स्टिकी एंड एंड दिस इज अनदर स्टिकी एंड. तो प्लाज्मिड को ऐसे कट नहीं किया जाता है, प्लाज्मिड को ऐसे कट किया जाता है. तो ऊपर ये स्टिकी एंड आ गया, this is sticky end, और नीचे ये sticky end आ गया. And sticky ends were made by Herbert Bayer using restriction enzymes. And then Stanley Cohen studied ringlets of DNA called plasmids, which float about freely in the cytoplasm of certain bacterial cells and replicate independently. तो एक बैक्टीरिया के अंदर उसका खुद का डीएनए तो होता ही है, सर्कुलर डीएनए अटैच टू सेल मेम्ब्रेन. एंड देर आर सर्कुलर डीएनएज विच आर कॉल्ड एज प्लाज्मिड्स एंड प्लाज्मिड्स फ्रीली रेप्लिकेट इनसाइड द साइटोप्लाज्म ऑफ बैक्टीरियास. तो ऐसे फ्रीली फ्लोटिंग डबल स्टैंडर्ड डीएनएज को प्लाज्मिड्स कहते हैं और प्लाज्मिड्स बैक्टीरियाज में फ्रीली सर्कुलेट होते रहते हैं. तो यह है बैक्टीरियल डीएनए और यह है प्लाज्मिड्स. सो नीट पॉइंट ऑफ व्यू, हु डिस्कवर्ड रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स? हर्बर्ट बॉयर. हु फाउंड दैट प्लाज्मिड्स आर इंडिपेंडेंटली केपेबल ऑफ रेप्लिकेटिंग इन द बैक्टीरिया? Stanley Cohen. And then they developed a technique of removing the plasmid. Cohen developed the technique of removing the plasmid and then in reinserting it in other cells and combining this process with DNA splicing. So what did they do? Herbert Bayer or Stanley Cohen ne ek DNA to be inserted. से ह्यूमन डीएनए के अंदर जीन फॉर इंसुलिन कट किया.
जीन फॉर इंसुलिन वॉज कट फ्रॉम ह्यूमन डीएनए. जीन फॉर इंसुलिन वॉज कट फ्रॉम ह्यूमन डीएनए एंड यूजिंग द सेम रेस्ट्रिक्शन एंजाइम कट अ प्लाज्मिड. और प्लाज्मिड के अंदर जीन ऑफ इंसुलिन वॉज स्टक. तो ये है प्लाज्मिड और ये है जीन ऑफ इंसुलिन और उसको स्टिक कर दिया विद द हेल्प ऑफ लाइगेज एंजाइम. लाइगेज एंजाइम की मदद से इसको स्टिक कर दिया एंड यू नाउ हैव द प्लाज्मिड एंड यू हैव द जीन ऑफ इंसुलिन. तो इंसुलिन जीन एंड प्लाज्मिड आर स्टक टू ईच अदर एंड दिस इज कॉल्ड एज अ रिकॉम्बिनेंट डीएनए, ऑल्सो कॉल्ड एज अ चाइमेरिक डीएनए. रिकॉम्बिनेंट डीएनए ऑल्सो कॉल्ड एज अ चाइमेरिक डीएनए. तो रिकॉम्बिनेंट या चाइमेरिक डीएनए सबसे पहले हर्बर्ट बॉयर और स्टैनली कोहेन ने बनाया था. एंड व्हाट डिड दे फाइंड इज गिवन इन द एनसीईआरटी. द प्रेजेंट डे रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी फ्लरिश्ड आफ्टर स्टैनली कोहेन एंड हर्बर्ट बॉयर सक्सेसफुली लिंक्ड अ जीन कोडिंग फॉर एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस with a native plasmid of Salmonella typhimurium with the vector plasmid and cloned it in E. coli. So, ye hai ek bacteria called Salmonella typhimurium. Ye hai Salmonella typhimurium. Aur uske andar there is a plasmid. And this plasmid had a gene called as antibiotic resistance gene. So this was antibiotic resistance gene. So Herbert Bauer and Stanley Cohen ne antibiotic resistance gene ko Salmonella typhimurium se bahar nikala and using restriction endonuclease enzyme they cut the एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन. तो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन को कट कर दिया एंड दिस एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन का जीन को कट करके दे पुट इट इनटू अ प्लाज्मिड. एक प्लाज्मिड निकाला और उस प्लाज्मिड के अंदर एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन डाल दिया and antibiotic resistance gene ko dala and they put that plasmid into E. coli bacteria. Escherichia coli bacteria ke andar that plasmid was put and E. coli became resistant to antibiotic. To golden words, which was the first DNA recombinant technology? Which gene was the first used for DNA recombinant technology? Antibiotic resistance gene. कौन से bacteria में से निकाला था? Salmonella typhimurium से निकाला था. निकाला था from a plasmid of Salmonella typhimurium. और उसको कौन से सेल में डाल दिया था? E. coli सेल में डाल दिया था. एंड पहले Salmonella typhimurium वाज रेजिस्टेंट टू एंटीबायोटिक. नाउ E. coli आल्सो बिकेम रेजिस्टेंट टू एंटीबायोटिक. सो दिस वाज द फर्स्ट डीएनए रिकॉम्बिनेंट टेक्नोलॉजी यूजिंग नेटिव प्लाज्मिड ऑफ Salmonella typhimurium. ये नीट में इतनी बार आ चुका है इसे याद रखना. Which was the first native plasmid used? Salmonella typhimurium. और Salmonella typhimurium का कौन सा जीन था? Antibiotic resistance gene. और उसको कौन से बैक्टीरिया में डाल दिया गया? E. coli बैक्टीरिया में. E. coli में उसे ट्रांसफर कर दिया गया. So this was
the first DNA recombinant technology. Then, sir, we go into restriction enzymes. This is given in a lot of detail in the DNA recombinant. सबसे पहले plasmid. Sir, plasmid ka naam kaise dete? How are plasmids designated? Ek lowercase small p followed by the first letter of researchers and a numerical number given by the workers. So, ek plasmid hai PBR322. What does small p stand for? Plasmid. Small p ka matlab plasmid. Every plasmid starts with small p. What does BR stand for? Bolivar and Rodriguez, the two scientists who discovered the plasmid or invented the plasmid. It is an artificial plasmid. And 322 was a number given by Bolivar and Rodriguez. So, sabse commonly used plasmid is PBR322. Ye sabse commonly used plasmid hai, usse Bolivar and Rodriguez ne discover kiya tha ya invent kiya tha. Because it is a artificial plasmid. So, they invented PBR322. And some plasmids are given names of the places where they are discovered. For example, PUC is a plasmid from the University of California. P stands for plasmid. UC stands for University of California. So, aise PUC plasmid banaya gaya tha. So, we have PBR322, PUC. PBR322 is named after the scientist who discovered it. PUC is from University of California, from the place where the plasmid was discovered. So, aise alag alag plasmids banaye jaate hain. Now, sir, dhyan se, what are the restriction fragments? Ye dhyan se sunna, given in a lot of detail in the NCERT. A restriction fragment is a DNA fragment resulting from cutting of a DNA strand by restriction enzyme, restriction endonuclease or REN, and restriction fragment, DNA fragment, which results in cutting of DNA strand by restriction enzyme. Jab ek restriction enzyme se DNA ko cut karte hai, to usse restriction fragment kehte hai. So, what is this fragment over here? Samjho humne ye fragment aise cut kiya hai by using restriction enzyme. What is this fragment called as? A restriction fragment. Similarly, what is this fragment known as? A restriction fragment. So, ye restriction fragments hai, made by cutting restriction and using restriction enzyme. Lin or Arbor ne सबसे पहले दो एंजाइम आइसोलेट किए 1963 में, which restricted the growth of bacteriophages in bacterium E. coli. Sir, have you heard of it? ये है बैक्टीरिया और ये है bacteriophage. और bacteriophage attacks a bacteria. Bacteriophage is a virus which attacks a bacteria. It puts its DNA inside a bacteria. और बैक्टीरिया के अंदर होता है बैक्टीरियल डीएनए. बैक्टीरियल डीएनए बिकम्स यूजलेस एंड बैक्टीरियोफाज डीएनए स्टार्ट्स मल्टीप्लाइंग. बैक्टीरियोफाज डीएनए मल्टीप्लाइज एंड स्टार्ट्स प्रोड्यूसिंग डॉटर बैक्टीरियोफाजेस. डॉटर बैक्टीरियोफाजेस बनते हैं एंड देन द बैक्टीरिया रप्चर्स and daughter bacteriophages are released and daughter bacteriophages attack new bacteria. So, a bacteriophage is phagocytic or uses bacteria as the host cell. So, a bacteria to protect itself from bacteriophages, bacteria to protect itself from bacteriophages undergoes transcription and translation
टू फॉर्म रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम. एंड रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम क्या करेगा, बैक्टीरियोफाज का डीएनए जब अंदर जाएगा, रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम बैक्टीरियोफाज के डीएनए को कट कर देगा. तो रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम बैक्टीरियोफाज के डीएनए को कट कर देगा एंड प्रोटेक्ट्स द बैक्टीरिया फ्रॉम गेटिंग डैमेज बाय द बैक्टीरियोफाज. सो व्हाट इज द फंक्शन ऑफ रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम, टू कट वायरस डीएनए एंड प्रोटेक्ट द बैक्टीरिया फ्रॉम बीइंग टेकन ओवर बाय द वायरस. ये याद रखना, व्हाई डज द बैक्टीरियोफाज बैक्टीरिया प्रोड्यूस रेस्ट्रिक्शन एंजाइम, टू प्रोटेक्ट इटसेल्फ फ्रॉम अटैक ऑफ बैक्टीरियोफाजेस. तो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम एक्ट्स एज एन इम्यूनिटी अगेंस्ट बैक्टीरियोफाजेस. ये याद रखना. नाउ रेस्ट्रिक्शन एंजाइम कट डीएनए, और उसमें दो टाइप्स होते हैं, न्यूक्लियेसेस कहते हैं. यू हैव एक्सोन्यूक्लियेसेस एंड एंडोन्यूक्लियेसेस. एक्सोन्यूक्लियेसेस रिमूव न्यूक्लियोटाइड्स फ्रॉम द एंड्स ऑफ द डीएनए. तो एक्सोन्यूक्लियस क्या करते हैं, एक्सोन्यूक्लियस डीएनए के जो हाइड्रोजन बॉन्ड्स है ना नाइट्रोजन बेसिस के बीच में, उसके एंड से उनको तोड़ना स्टार्ट करते हैं. सो एक्सोन्यूक्लियेसेस कट द डीएनए फ्रॉम वन एंड एंड कट इट टूवर्ड्स अदर एंड. तो दोज आर एक्सोन्यूक्लियेसेस, वो कुछ काम के नहीं है हमें. वी गो फॉर एंडोन्यूक्लियेसेस दैट कट डीएनए एट पोजिशंस विद इन द डीएनए. तो डीएनए के बीच में कट करते हैं एंड दोज आर कॉल्ड एज रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेसेस. Restriction endonucleases cut within the DNA. Exonucleases cut from the ends of the DNA. वो कोई काम के नहीं है. It is restriction endonucleases which cut within the DNA. Within the DNA restriction endonucleases cut. And उसमें हम लोग restriction endonuclease use करते हैं as tools for cutting DNA at predetermined sites. Sir, there are three types of restriction endonuclease, type 1, type 2, and type 3. Teen type ke restriction endonuclease hai, all have a slightly different mode of action. Usme most commonly uses type 2 restriction enzymes, which are used in recombinant DNA technology. Type 2 restriction enzymes use karte hai, they cleave or cut the DNA at specific sequences having 4 to 8 न्यूक्लियोटाइड. 4 से 8 न्यूक्लियोटाइड के सीक्वेंस को ये कट करते हैं. एंड उनका नॉमेनक्लेचर कैसे होता है, रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेसेस फर्स्ट लेटर इन इटैलिक्स इंडिकेट्स द नेम ऑफ द जीनस, फॉलोड बाय द फर्स्ट टू लेटर्स इन इटैलिक्स नेम ऑफ स्पीशीज, एंड देन कम्स द स्ट्रेन ऑफ द ऑर्गेनिज्म, and finally a Roman number indicating order of discovery. So, restriction endonuclease mein, first letter is the name of the genus. For example, the most commonly used restriction endonuclease enzyme is EcoR1. So, EcoR1 mein, what does the first E stand for? Genus. Name of genus. एस्केरिचिया कोलाय बैक्टीरिया में ये होता है. तो ई स्टैंड्स फॉर एस्केरिचिया. ई स्टैंड्स फॉर एस्केरिचिया. व्हाट अ सीओ सेकंड एंड थर्ड लेटर, द फर्स्ट फॉलोड बाय फर्स्ट टू लेटर्स ऑफ द स्पीशीज. व्हाट अ सीओ स्टैंड फॉर कोलाय. सो व्हाट डज ई स्टैंड फॉर एस्केरिचिया. What does CO stand for? Coli. And then the strain of the organism. The strain is RY13 strain, which is called R. RY13 strain, R, and it is the first endonuclease to have been discovered. So E. coli ka pehla endonuclease ye discover kiya gaya tha.
बाद में दूसरे भी एंडोन्यूक्लियस मिले, उसको इको आर टू, इको आर थ्री, इको आर फोर ऐसे नाम दिए गए. तो व्हाट डज ई स्टैंड फॉर? एस्केरिचिया. व्हाट डज सीओ स्टैंड फॉर? कोलाई. व्हाट डज आर स्टैंड फॉर? स्ट्रेन RY13. एंड व्हाट डज वन स्टैंड फॉर? द फर्स्ट एंडोन्यूक्लियस टू हैव बीन डिस्कवर्ड. सिमिलरली Hind 3 is another common restriction in the nucleus. What will H stand for? Hemophilus. H, which is name of genus. What will IN stand for? Influenza. Ye influenza wala bacteria hai. Hemophilus H, influenza IN. Strain is RD, so D, RD strain, and it is the third endonucleus to have been discovered. So, ye third endonucleus tha. Given in the NCRT, which is the first restriction enzyme discovered? Anybody read it? Hind 2. Correct. Ye yaad rakhna, NEET mein pucha gaya hai. Hind 2 was the first restriction endonuclease enzyme discovered. Hind 2 was the first restriction endonuclease enzyme discovered. Yeah. Yeah, Shripad? Sir, ye mujhe last year bhi doubt tha. Like, I didn't understand. Like, in the Hind series of endonucleases, Hind 2 is the second one to be discovered. Then how is Hind 2 the first endonuclease to be ever discovered? That is absolutely controversial. Even I'm surprised, but uska koi answer nahi hai beta. Sir, kyunki Hind 2 ki activity Hind 1 se zyada achhi thi, isliye uska use zyada tha Hind 1 se. Because it used to create in order of discovery, Hind 1 hona chahiye tha. And maybe Hind 1 doesn't have so much of a use. So discover chahe Hind 1 kiya rahega, but wo use nahi hota hai. Hind 2 ज़्यादा use होता है, so we say it is the first useful restriction enzyme. Hind 2 is the first useful restriction enzyme. ये याद रखना. Correct. And then recognition sequences or restriction sites is a site where DNA is cut by a restriction endonuclease. Restriction endonucleases recognize DNA with a particular sequence of 4 to 8 nucleotides and cuts it. And restriction enzyme is highly specific, recognizes a short DNA sequence cutting from both strands same time at specific point, and they are called palindromes. Palindromes ke andar base sequence of second half in the DNA strand represents the mirror image of the base sequence of the first half. तो इसे पैलिंड्रोम कहते हैं. Now, what do you mean by this, sir? Sir, एक वर्ड है आपके पास मलयालम. इसको उल्टा स्पेल करो. MALAYALAM. मलयालम. तो मलयालम उल्टा भी स्पेल किया तो मलयालम ही होता है. या मैडम. MADAM. इसको उल्टा स्पेल करो. MADAM. मैडम. तो मलयालम, मैडम, व्हाट ऑल दीज वर्ड्स विच फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड रीड द सेम कॉल्ड एज पैलिंड्रोम्स. इन्हें पैलिंड्रोम्स कहते हैं. तो हमारे रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स भी ऐसे बेस सीक्वेंसेस को कट करते हैं which reads the same on two strands when orientation of the reading frame is kept. So, check this here. ECO R1, Escherichia coli restriction endonuclease enzyme 1, cuts a specific sequence GAATTC. Now, from 5N to 3N, what is the sequence? GAATTC.
तो दूसरे स्ट्रैंड पे फ्रॉम 5N टू 3N व्हाट इज द सीक्वेंस? सी कॉम्प्लीमेंट्री टू जी, टी कॉम्प्लीमेंट्री टू ए, टी कॉम्प्लीमेंट्री टू ए, ए कॉम्प्लीमेंट्री टू टी, ए कॉम्प्लीमेंट्री टू टी एंड जी कॉम्प्लीमेंट्री टू सी. सो व्हाट इज द सीक्वेंस हियर? If it is G A A T T C, if you read it opposite side, then this is G A A T T C, same as forward and backward. Yaha 5N to 3N you had G A A T T C. Yaha opposite strand me 5N to 3N you have G A A T T C. So what is such a base sequence called as? A palindrome. इसे क्या कहते हैं? Palindrome. ये नीट में बहुत बार पूछा गया है. Which is the sequence of cutting off Escherichia coli? R1. Eco R1 का restriction site कौन सा है? Please याद रखना. ये बहुत बार पूछा है. G A A T T C, G A A T T C. अभी does anybody know यहां cut किधर किया जाएगा? Where will Eco R1 cut? Phosphodiester bond. Where? Between G and A. Between G and A. G और A का phosphodiester bond. G और A का फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड, यहां पर भी G और A का फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड, और बाद में A A T T और T T A A के बीच के हाइड्रोजन बॉन्ड्स, ये उसके बीच के हाइड्रोजन बॉन्ड्स. तो ये हो गया आपका DNA. एंड इज इट अ ब्लंट एंड? Did we cut it blunt? No. It is a sticky end. So, what is this end called as? This end is called as sticky end. This end is called as sticky end. Similarly, यहाँ cut किया गया है, तो ये end. Now, ये end. What is this end called as? This end is called as a sticky end. This end is also called as a sticky end. So this is the way restriction enzymes cut at predetermined sites and produce sticky ends. What are those sticky ends cut from? What sequences are cut? Palindromes, which read forward and backward. So most restriction enzymes cut palindromes. And you need magnesium ions for cleavage. ये याद रखना, cleavage के लिए कौन सा electrolyte use किया जाता है? Magnesium ions are used for cleavage. ये याद रखना. And then we have the process of recombinant DNA technology. सबसे पहले we isolate the genetic material. Isolation of genetic material, DNA को isolate करना है. Sir, DNA एक बैक्टीरिया से, प्लांट से, एनिमल से, कहीं से भी आइसोलेट किया जा सकता है. तो समझो ये है बैक्टीरिया. अभी बैक्टीरिया के अंदर DNA है, तो उसका एक सेल वॉल है. तो सेल वॉल को तोड़ के बैक्टीरिया निकालना पड़ेगा. तो सेल वॉल इज मेड अप ऑफ murine. Have you heard of it? What is cell wall also made up of? Phospholipid bilayer. Arey baba, cell wall aur bacteria kisse bana hota hai? Peptidoglycan. Peptidoglycan. Correct. Yaad hai ki nahi hai? Na. So peptidoglycan aur murine kehte hai. Also called as peptidoglycan. तो पेप्टिडोग्लाइकान होता है, उसको तोड़ने के लिए यू यूज लाइसोजाइम.
लाइसोजाइम्स ये सब एनसीईआरटी में दिया है, एक एक वर्ड याद रखना. दिस एंटायर पार्ट आई एम टीचिंग यू इज एक्सर्प्ट फ्रॉम एनसीईआरटी. द नेक्स्ट हाफ एन आवर एवरीथिंग इज फ्रॉम एनसीईआरटी. सो उसे लाइसोजाइम कहते हैं. लाइसोजाइम ब्रेक्स द बैक्टीरियल सेल वॉल. इफ इट इज प्लांट सेल, व्हाट इज प्लांट सेल मेड अप ऑफ? सेल वॉल मेड अप ऑफ सेल्यूलोज एंड पेक्टिन. पेक्टिन एंड सेल्यूलोज. तो उसके लिए सेल्यूलेज यूज किया जाता है. इफ इट इज अ फंगस, समझो ये फंगस में से निकालना है, व्हाट इज फंगल सेल वॉल मेड अप ऑफ? काइटिन. काइटिन. तो उसके लिए काइटिनेज यूज किया जाता है. सो बैक्टीरियल के लिए लाइसोजाइम, प्लांट सेल के लिए सेल्यूलेज और फंगल सेल वॉल के लिए काइटिनेज. इस तरह से सेल वॉल ब्रेक करते हैं. एंड बाद में सेल के अंदर क्या क्या होता है? सेल में होता है डीएनए, उसमें होता है आरएनए और उसमें होते हैं प्रोटीन्स. नाउ व्हाट आर वी इंटरेस्टेड इन? डीएनए. तो आरएनए और प्रोटीन को हम लोग कैसे सेपरेट करेंगे? हाउ डू वी रिमूव आरएनए? डाइजेस्टिंग इट. आरएनए डाइजेस्टिंग इट विद आरएनए एंड राइबोन्यूक्लियस. सो राइबोन्यूक्लियस डालेंगे तो आरएनए टूट जाएगा. एंड प्रोटीन्स आर रिमूव्ड बाय ट्रीटमेंट विद प्रोटीएज. तो प्रोटीएज डालेंगे तो प्रोटीएज से प्रोटीन टूट जाएगा. सो डीएनए के साथ साथ आरएनए एंड प्रोटीन. हु ब्रेक्स प्रोटीन? प्रोटीएज. हु ब्रेक्स आरएनए? राइबोन्यूक्लियस. एंड अब सिर्फ डीएनए रह गया. अभी डीएनए को आइसोलेट करने के लिए क्या यूज करोगे? डीएनए. डीएनए उसको छोटे छोटे फ्रैगमेंट्स डीएनए डालोगे तो डीएनए टूट जाएगा. हमें डीएनए तोड़ना नहीं है, हमें डीएनए को आइसोलेट करना है. चलो तो एनसीईआरटी में दिया है. एनीबॉडी रेड दिस? प्रेसिपिटेटेड. तो हु? हाउ इज इट प्रेसिपिटेटेड? विद द हेल्प ऑफ व्हाट? चाइल्ड इथेनॉल. चाइल्ड इथेनॉल. चाइल्ड इथेनॉल पुट इन द ओवर द सेल. चाइल्ड इथेनॉल. So chilled C2H5OH is put and chilled ethanol. ये बहुत बार नीट में पूछा है. Chilled ethanol will isolate the DNA. और बाद में इसके अंदर एक प्रोब डालते हैं. तो देखो यहां दिखाया है, ये है टेस्ट ट्यूब और उसमें एक प्रोब डाला गया है. एंड डीएनए के फाइन सस्पेंशंस मिलते हैं. कलेक्शन ऑफ फाइन थ्रेड्स ऑफ सस्पेंशन. फाइन थ्रेड्स ऑफ सस्पेंशन मिलते हैं, इसे स्पूलिंग ऑफ डीएनए कहते हैं. व्हाट इज दिस कॉल्ड? स्पूलिंग ऑफ डीएनए. सो वेरी कॉमनली आस्क्ड इन द नीट एग्जाम, व्हिच केमिकल यूज्ड फॉर स्पूलिंग ऑफ डीएनए और आइसोलेशन ऑफ डीएनए? चिल्ड इथेनॉल. इथेनॉल. Ethanol is used for isolation of DNA. So that is done. Then we cut the DNA using restriction endonuclease enzyme, which we have just studied. So restriction endonuclease enzyme will cut the DNA. GAATTC. So GAATTC ke andar yahan, GAATTC ke andar yahan, and cut kiya jata. Usse cut kiya jata hai. And sir, then we separate and isolate DNA fragments. तो समझो हमने once again ना bacteria के अंदर हमें डाला lysozyme, plant cell था तो we put cellulase, fungal cell था we put chitinase, we broke the RNA by using ribonuclease, we broke the protein using protease, we put chilled ethanol and isolated the DNA, which is called spooling. Now, the DNA is cut into small, small fragments using restriction endonuclease enzyme. So, say for example, ECO R1 was used
इट विल कट GAATTC, इट विल कट GAATTC, तो जहां जहां GAATTC है वहां टूट जाएगा, जहां GAATTC है वहां टूट जाएगा। तो ये मिला फर्स्ट फ्रैगमेंट, ये मिला फर्स्ट फ्रैगमेंट, ये मिला सेकंड फ्रैगमेंट, ये मिला सेकंड फ्रैगमेंट। तो ऐसे डीएनए के बहुत सारे फ्रैगमेंट्स बन जाएंगे, जहां जहां GAATTC है, जहां जहां GAATTC है, जहां जहां GAATTC है वहां कट होगा तो फ्रैगमेंट बनेगा, वहां कट होगा तो फ्रैगमेंट बनेगा, वहां कट होगा तो फ्रैगमेंट बनेगा। तो ये सारे फ्रैगमेंट्स बनाए, दीज आर रेस्ट्रिक्शन फ्रैगमेंट्स। अभी इसके अंदर समझो यू हैव रेस्ट्रिक्शन फ्रैगमेंट्स बने हैं, दिस इज द जीन फॉर इंसुलिन, जीन फॉर इंसुलिन जो हमको डीएनए रिकॉम्बिनेंट टेक्नोलॉजी से यूज करना है। वी वॉन्ट टू पुट इट इन टू प्लाज्मिड एंड मैन्युफैक्चर इंसुलिन। तो ये है जीन फॉर इंसुलिन। अभी हमने जब डीएनए को बहुत सारे फ्रैगमेंट्स में ब्रेक कर दिया है, व्हाट विल डीएनए लुक लाइक? डीएनए तो ऐसा ऐसा है इन द फॉर्म ऑफ क्रोमैटिन थ्रेड, फ्रैगमेंट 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 फ्रैगमेंट। तो ये सारे फ्रैगमेंट्स पूरे मिक्स है, एक दूसरे के अंदर मिक्स है। तो उसमें सपोज दिस इज द जीन फॉर इंसुलिन, दिस इज जीन फॉर इंसुलिन, हाउ विल यू आइसोलेट दिस जीन? बाय जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस। यू विल आइसोलेट द जीन बाय यूजिंग जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस। जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में क्या करेंगे, डीएनए फ्रैगमेंट्स को हम लोग सेपरेट करेंगे और उसमें अगारोस जेल की एक प्लेट होती है जो रेड एल्गे से बनती है, और यह है अगारोस की प्लेट, इसमें अगार अगार जेली है और उसके अंदर वेल्स होते हैं, और वेल्स के अंदर डीएनए फ्रैगमेंट्स डाल दिए जाते हैं। डीएनए फ्रैगमेंट्स आर पुट इनसाइड द वेल, डीएनए फ्रैगमेंट्स आर पुट इनसाइड द वेल। एंड व्हाट आर दीज फ्रैगमेंट्स? रेस्ट्रिक्शन फ्रैगमेंट्स मेड बाय रेस्ट्रिक्शन एंजाइम। फिर यहां पर वी प्लेस अ कैथोड और यहां पर वी प्लेस एन एनोड। Now, what is the charge of DNA? DNA का charge कौन सा होता है? Negative. Negatively charged. DNA is negative charge. Cathode is negative and anode is positive. तो अभी cathode और anode को charge किया जाता है. Cathode और anode को charge किया जाता है. Where will DNA move? From cathode to anode or anode to cathode? Anode की तरह है। Towards anode. Towards the anode. DNA is negative, so it will move towards anode, which is positive. So DNA will go from the wells towards the anode, which is positive charge. Opposite charge attract होगा. और DNA के fragments separate होने लगेंगे. अभी सबसे बड़े फ्रैगमेंट डिफिकल्ट टू मूव है, तो वो पीछे रह जाएंगे, बड़े बड़े फ्रैगमेंट्स पीछे रह जाएंगे और छोटे छोटे फ्रैगमेंट्स आगे जाएंगे, क्योंकि उनकी साइज छोटी है, तो वो सबसे छोटे छोटे फ्रैगमेंट्स है वो आगे जाएंगे टुवर्ड्स द एनोड। तो दिस इज कॉल्ड सीविंग इफेक्ट। इसे क्या कहते हैं? सीविंग इफेक्ट, सीविंग इफेक्ट। इसे कहते हैं सीविंग इफेक्ट। व्हाट इज सीविंग इफेक्ट? ये नीट में पूछा गया है,
separation of DNA according to size is called sieving effect. Separation of DNA according to size is called as sieving effect. So, who will remain behind? Large fragments. Who will remain in the front? Smaller fragments. So, सबसे छोटे fragment आगे आ जाएंगे. सबसे छोटे fragment आगे आ जाएंगे. और इन fragments के ऊपर डाल दी जाती है एक nylon membrane. एक nylon membrane और a nitrocellulose paper. Nitrocellulose paper or nylon membrane is put. And nylon membrane ya nitrocellulose paper pe DNA chipak jayega. To agarose gel se DNA hum log transfer kar dete hai nylon membrane pe. What is this process called? Separation of DNA from agarose called. Given in the NCERT. Illusion. This is called as illusion. Illusion. E-L-U-T-I-O-N. Illusion kehte hai usse. Illusion. To aise illusion kehte hai, which is also called sudden blotting. Illusion is also called sudden blotting. Now, how will you see the DNA? Ittidium bromide. Correct. उस nitrocellulose paper DNA मिल चुका है आपको, तो ये है nitrocellulose paper. उसके ऊपर ये बड़े-बड़े fragments बने हैं और ये छोटे-छोटे fragments हैं. These are smaller fragments जो सबसे दूर गए हैं and sieving हुआ है. ये बड़े fragments, ये छोटे fragments separate हो चुके हैं. उसमें समझो this is gene of insulin. ये है जीन ऑफ इंसुलिन. अभी ये है लेकिन आपको दिख नहीं रहा है, आपको दिख नहीं रहा है. तो इसके ऊपर यू पुट इथीडियम ब्रोमाइड, इसके ऊपर इथीडियम ब्रोमाइड डालते हैं. इथीडियम ब्रोमाइड डाल के उसको अल्ट्रावायलेट लाइट में देखते हैं, यूवी लाइट में इथीडियम ब्रोमाइड डाल के देखते हैं. व्हाट विल डीएनए अपीयर एज अंडर अल्ट्रावायलेट लाइट? ऑरेंज. ऑरेंज कलर बैंड्स, डीएनए के ब्राइट ऑरेंज कलर बैंड्स दिखते हैं. एंड दैट टेक्निक इज कॉल्ड ऑटो रेडियोग्राफी. उस टेक्निक को क्या कहते हैं? ऑटो रेडियोग्राफी. एंड बाय ऑटो रेडियोग्राफी we can see orange color bands of the DNA. Usme gene of interest, yani gene containing insulin ko thick band milta hai, usko separate kiya jata hai. So you remove gene of interest from there. We remove gene of interest or gene of insulin. Gene of insulin ko आइसोलेट किया जाता है फ्रॉम द नाइट्रोसेल्युलोस पेपर. सो इस तरह से हमने डीएनए को पहले कट किया, बाद में डीएनए को सेपरेट किया. ये नीट में पूछते हैं हाउ इज डीएनए सेपरेटेड बाय जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस. व्हाट इज सेपरेशन ऑफ डीएनए अकॉर्डिंग टू साइज ऑफ फ्रैगमेंट्स कॉल्ड सीविंग इफेक्ट. Sieving effect. What is technique of transferring DNA from agar gel to a nylon membrane or nitrocellulose paper called illusion or sudden blotting? What stain is used for seeing the DNA? Ethidium bromide. What light is used for seeing the DNA? Ultraviolet light. And what does DNA look like under ultraviolet light? Orange color bands. Ye sare questions pooch sakte hain, yaad rakhna. And now that we have got the gene of interest, what will we do? We will put that gene of interest into plasmids
और बैक्टीरियोफाजेस जहां पर भी डाल सकते हैं. प्लाज्मिड्स मे हैव ओनली वन और टू कॉपी नंबर्स. ये है प्लाज्मिड और ये है जीन डीएनए ऑफ बैक्टीरिया और ये है प्लाज्मिड. तो प्लाज्मिड के अंदर ये जीन ऑफ इंटरेस्ट हमें डालना है, जीन ऑफ इंटरेस्ट. सो हाउ विल वी पुट द जीन ऑफ इंटरेस्ट? जीन ऑफ इंटरेस्ट का सीक्वेंस कौन सा था? जीन ऑफ इंटरेस्ट का सीक्वेंस कौन सा था? पैलिंड्रोमिक. जस्ट अ सेकंड. ये जीन ऑफ इंटरेस्ट का सीक्वेंस कौन सा था? वेक्टर डीएनए यानी प्लाज्मिड. वेयर आर वी कट बिटवीन जीए एंड जीए एंड एएडीटी का हाइड्रोजन बॉन्ड्स. तो ये आ गया आपका स्टिकी एंड और ये है जीन ऑफ इंसुलिन. उसमें भी जीए और जीए के बीच में कट करके वी गॉट जीन ऑफ इंसुलिन, उसका स्टिकी एंड. तो ये है स्टिकी एंड ऑफ प्लाज्मिड, ये है स्टिकी एंड ऑफ फॉरेन डीएनए, जीन ऑफ इंसुलिन. बाद में उनको स्टिक किया गया. तो स्टिक किसकी मदद से करते हैं? कौन से एंजाइम की मदद से स्टिकिंग किया जाता है? Ligase. And ligase will establish what bond between G and A? Hydrogen. Ligase कौन सा bond? Phosphodiester bond. Ligase कौन सा bond बनाता है? Phosphodiester bond. Or between AATT or TTAA, AATT. इनके बीच में ऑटोमेटिकली कौन से बॉन्ड्स बन जाते हैं? हाइड्रोजन बॉन्ड. ये ऑटोमेटिकली हाइड्रोजन बॉन्ड्स बिकॉज़ दे आर कॉम्प्लीमेंट्री. तो स्टिकी एंड स्टिक हो जाते हैं एंड दिस इज योर रिकॉम्बिनेंट डीएनए और चाइमेरिक डीएनए. नाउ दिस इज द वे चाइमेरिक डीएनए इज मेड. फॉर दैट व्हाट इज इंपॉर्टेंट अबाउट क्लोनिंग वेक्टर? क्लोनिंग वेक्टर की प्रीरिक्विजिट्स कौन सी है? ये ध्यान से सुनना, ये नीट में बहुत बार पूछते हैं और आपके एनसीईआरटी में इतना डिटेल में दिया है, इतना डिटेल में दिया है और स्टूडेंट समझते नहीं है इसे. नेक्स्ट 15 मिनट्स लिसन वेरी केयरफुली. नेक्स्ट 15 मिनट्स आर क्रूशियल. इट्स गिवन अ लॉट ऑफ डिटेल इन द एनसीईआरटी. सर सबसे पहले ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन मैच होना चाहिए, ओराय मैच होना चाहिए. व्हाट इज ओराय? A sequence from where replication starts at any piece of DNA when linked to the sequence can replicate within the host cell. So, sir, ye hai bacteria. Aur bacteria ke andar ye hai bacterial DNA aur uske andar humne dal diya plasmid. So, bacterial DNA aur plasmid जब बैक्टीरिया रेप्लिकेट होता है ना तो एक स्पेसिफिक सीक्वेंस होती है कॉल्ड एज ओराय. सपोज दैट सीक्वेंस इज जी ए टी ए सी और जी ए टी ए सी से रेप्लिकेशन स्टार्ट होता है. देन प्लाज्मिड शुड हैव द सेम सीक्वेंस G A T A C. तो प्लाज्मिड में भी G A T A C सेम सीक्वेंस होना चाहिए. तो G A T A C इज द ओराय फॉर बैक्टीरिया एंड द सेम ओराय G A T A C हैज टू बी प्रेजेंट इन द प्लाज्मिड. ओनली देन द प्लाज्मिड विल replicate. तो प्लाज्मिड के मल्टीपल कॉपीज हो गए अगर ओराय मैच हो रहा है. तो एक ओराय ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन मैच होना चाहिए. हर एक प्लाज्मिड में ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन मैच होना चाहिए. एंड ओराय ऑल्सो इज रिस्पॉन्सिबल फॉर कंट्रोलिंग कॉपी नंबर ऑफ लिंक डीएनए. तो ओराय Not only replicates, ओराय ये decide करता है कि कितने plasmid के copies बनेंगे.
प्लाज्मिड के कितने कॉपीज बनेंगे? नॉर्मली एक प्लाज्मिड के दो कॉपीज बनते हैं या तीन कॉपीज बनते हैं। अगर कुछ ओरा बैक्टीरिया के ओरा के साथ एकदम बराबर से मैच होते हैं तो अबाउट 50-20 कॉपीज आर मेड। तो गोल्डन वर्म्स ओराय दो काम करते हैं। ओराय एक तो रेप्लिकेशन कराता है एंड ओराय कॉपी नंबर डिसाइड करता है। कितनी कॉपीज बनेंगी ये कॉपी नंबर भी डिसाइड करता है ओराय। तो ओराय डिसाइड्स कॉपी नंबर। तो ये एक इंपॉर्टेंट होना चाहिए। नेक्स्ट व्हाट इज इंपॉर्टेंट, क्लोनिंग साइट्स इंपॉर्टेंट है। सर इन ऑर्डर टू लिंक द एलियन डीएनए द वेक्टर नीड्स टू हैव वेरी फ्यू प्रेफरेबली सिंगल रिकॉग्निशन साइट्स फॉर कॉमनली यूज रेस्ट्रिक्शन एंजाइम। सो दिस इज PBR-332। PBR-332 प्लाज्मिड ऑफ बॉलिवर एंड रॉड्रिगेस 322 which was made by Oliver Rodriguez. Check it out. This is a super plasmid. Usme we have restriction enzyme for EcoR1. EcoR1 ka restriction site hai. To yaha kaun sa sequence hoga? Abhi jo aata hai. Yaha kaun sa sequence hai? अरे कोई तो बोलो, ये इको आर्मन का रेस्ट्रिक्शन साइट है। GAA TTC यहां पर है एंड GRA और GRA के बीच में कट करके ये रेस्ट्रिक्शन फ्रैगमेंट बनेगा। तो दिस इज GAA TTC। तो यहां पर कौन सा सीक्वेंस है? GAA TTC और GAA TTC ये रेस्ट्रिक्शन साइट फॉर EcoR1 है। ये EcoR1 का रेस्ट्रिक्शन साइट है। सो ये EcoR1 का है। सिमिलरली ये है रेस्ट्रिक्शन साइट फॉर CLAVAN, फॉर HIND3, फॉर BAM-H1, फॉर SAL-1, फॉर PVO-2, फॉर PST-1, फॉर PVU-1। तो सबके हरेक एंजाइम के लिए रेस्ट्रिक्शन साइट है एंड चेक इट, इट इज सिंगल रेस्ट्रिक्शन साइट। ये सिंगल रेस्ट्रिक्शन साइट है। व्हाट वुड हैव हैपेंड अगर EcoR1 का साइट यहां पर भी होता था और EcoR1 का साइट यहां पर भी होता था और EcoR1 का साइट यहां पर भी होता था? तो यहां पर भी GAA TTC है और यहां पर भी GAA TTC है। तो जैसे ही आप रेस्ट्रिक्शन एंजाइम EcoR1 डालोगे, यहां पर भी टूटेगा प्लाज्मिड, यहां पर भी टूटेगा प्लाज्मिड, यहां पर भी टूटेगा प्लाज्मिड, और ये आपको एक फ्रैगमेंट मिलेगा, ये आपको दूसरा फ्रैगमेंट मिलेगा, ये आपको तीसरा फ्रैगमेंट मिलेगा। तो प्लाज्मिड के बहुत सारे फ्रैगमेंट्स हो जाएंगे। तो वी डोंट वांट फ्रैगमेंटेड प्लाज्मिड। तो रेस्ट्रिक्शन साइट होना चाहिए, बट कितना रेस्ट्रिक्शन साइट होना चाहिए? अ वेरी फ्यू रेस्ट्रिक्शन साइट। तो याद रखना दो चीज हमने की। व्हाट शुड देयर बी इंपॉर्टेंट इन अ प्लाज्मिड? ओराय होना चाहिए, ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन होना चाहिए, ओराय मैच होना चाहिए। ओराय विल स्टार्ट रेप्लिकेशन ऑफ द प्लाज्मिड, ओराय विल कंट्रोल कॉपी नंबर, ओराय विल कंट्रोल कॉपी नंबर एंड इट शुड हैव रेस्ट्रिक्शन साइट्स। वो तो चाहिए बट प्रेफरेबली सिंगल रेस्ट्रिक्शन साइट। तो रेकग्निशन साइट सिंगल होना चाहिए। तो EcoR1 यूज करेंगे तो सिर्फ यही टूटेगा एंड यहां पर कट करके जीन ऑफ इंटरेस्ट को डाल दिया जाता है टू प्रोड्यूस चाइमेरिक डीएनए। तो चाइमेरिक डीएनए बन जाएगा बट ओनली एट वन साइट। हां या ना?
समझ में आ रहा है? यस सर। एवरीबॉडी क्लियर? यस सर। करेक्ट। एंड देन यू हैव सिलेक्टेबल मार्कर। अब ये ध्यान से सुनना, अगर प्लाज्मिड एक्सेप्ट हो जाता है, प्लाज्मिड एक्सेप्ट हो जाता है, ओराय ऑफ बैक्टीरिया एंड ओराय ऑफ प्लाज्मिड आर मैचिंग दैट मींस प्लाज्मिड स्टार्ट्स रेप्लिकेटिंग आल्सो एंड प्लाज्मिड स्टार्ट्स हैविंग मल्टीपल कॉपी नंबर तो दैट मींस द बैक्टीरिया हैज गॉट ट्रांसफॉर्म हो चुका है, उसकी मल्टीपल कॉपी नंबर्स मिल रही है, बैक्टीरिया ट्रांसफॉर्म हो चुका है, प्लाज्मिड रेप्लिकेट हो रहा है। हाउ विल यू नो एज अ साइंटिस्ट कि बैक्टीरिया के अंदर प्लाज्मिड मल्टीप्लाई हो रहा है? हाउ डू यू नो ट्रांसफॉर्मेशन हैज टेकन प्लेस? सर उसका बाय यूजिंग एम्पिसिलिन ओवर हियर, बाय यूजिंग एम्पिसिलिन लाइक एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट। ये वाला गड़बड़ करते हैं सब लोग। व्हाट इज यूज्ड? एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जी। तो ध्यान से आ, समझो हम लोग पीवीआर 322 यूज कर रहे हैं एंड उसमें हमने डाल दिया इको आर1 यूज करके जीनोम इंसुलिन डाल दिया उसके अंदर टू प्रोड्यूस चाइमेरिक डीएनए। नाउ हाउ डू वी नो कि ओराय ऑफ बैक्टीरिया एंड ओराय ऑफ प्लाज्मिड आर मैचिंग और ये बैक्टीरियल डीएनए के साथ साथ प्लाज्मिड भी मल्टीप्लाई हो रहा है? हाउ डू वी नो दिस प्लाज्मिड इज मल्टीप्लाइंग? हाउ डू वी नो कि ये प्लाज्मिड मल्टीप्लाई हो रहा है एंड योर जीन ऑफ इंटरेस्ट इज मल्टीप्लाइंग विद इट? हाउ डू वी नो कि ओराय मैच हो रहा है, बैक्टीरिया का ओराय और प्लाज्मिड का ओराय मैच हो रहा है और उसके मल्टीपल कॉपीज बन रहे हैं और उसके साथ जीन ऑफ इंटरेस्ट भी रेप्लिकेट हो रहा है? हाउ डू वी नो दैट? सर उसका इंसर्शन एंड एक्टिवेशन करते हैं। देयर पीवीआर 322 में देयर इज समथिंग कॉल्ड एम्पिसिलिन रेजिस्टेंस जीन एंड देयर इज समथिंग कॉल्ड एज टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस जीन। सो एम्पिसिलिन रेजिस्टेंस जीन एंड टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस जीन्स आर देयर। नाउ चेक इट हियर, अगर एक बैक्टीरिया के ऊपर प्लाज्मिड नहीं है, बैक्टीरिया में पीबीआर 322 नहीं है, इफ वी पुट एम्पिसिलिन ओवर इट, व्हाट विल हैपन टू द बैक्टीरिया? इट विल डाई, मर जाएगा। बहुत ध्यान से सुनना, एम्पिसिलिन इज एंटीबायोटिक, तो बैक्टीरिया मर जाएगा बिकॉज ऑफ एंटीबायोटिक एम्पिसिलिन। तो एंटीबायोटिक एम्पिसिलिन विल मेक द बैक्टीरिया डाई। नाउ उस बैक्टीरिया में हमने डाल दिया प्लाज्मिड पीबीआर 322, प्लाज्मिड पीबीआर 322 एंड समझो ओराय ऑफ बैक्टीरिया एंड ओराय ऑफ प्लाज्मिड आर मैचिंग, मैच हो रहा है एंड नाउ प्लाज्मिड स्टार्ट्स मल्टीप्लाई एंड प्रोड्यूसेस थ्री कॉपीज, तीन कॉपी बनाता है, तो कॉपी नंबर कितना बनाया? तीन। हाउ डू वी नो कि तीन कॉपी बनी है? इफ यू रिमेंबर पीबीआर 322 हैज जीन फॉर एम्पिसिलिन रेजिस्टेंस, तो पीबीआर 322 में जीन फॉर एम्पिसिलिन रेजिस्टेंस है, तो यहां है जीन फॉर एम्पिसिलिन रेजिस्टेंस एंड दैट मींस जब प्लाज्मिड मल्टीप्लाई होगा यहां पर है जीन फॉर एम्पिसिलिन रेजिस्टेंस, यहां पर है जीन फॉर एम्पिसिलिन रेजिस्टेंस, यहां पर है जीन फॉर एम्पिसिलिन रेजिस्टेंस एंड एम्पिसिलिन रेजिस्टेंस जीन विल प्रोड्यूस प्रोटीन्स बाय ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसलेशन। Ampicillin resistance gene undergoes transcription to produce mRNA
translation to produce protein. And that protein will not allow ampicillin to kill the bacteria. So ampicillin will not be allowed to kill the bacteria. So bacteria survives in the presence of ampicillin. Bacteria survives in presence of ampicillin. So it proves that transformation is a successful transformation. Yek successful transformation hua hai, which means ori of bacteria and ori of plasmid same hai. Plasmid ne multiple copies banai, teen copy number banaya, and teen copy number banaya, aur uske andar ampicillin resistance gene bhi tha, which gave antibiotic ampicillin ko resistance. Which means transformation is a successful transformation. Transformation, successful transformation hai. What is ampicillin resistance gene now called as? Arre baap re. Selectable marker. Yeah, nahi lagta hai, huh? Selectable marker. It's called as a selectable marker. It's called as a selectable marker gene. So what do marker genes do? Marker genes prove that transformation is a successful transformation. Transformation ek successful transformation hai. Ye marker gene prove karta hai. Marker gene proves that transformation is a successful transformation. Now, bohat dhyan se, next 5 minutes. Bohat dhyan se. Ye NCERT mein itne detail mein diya hai, aur ye students ko samajh mein nahi aata. Let's see this. Samjho, aapko use karna hai PBR322. And you want to do recombination means isme gene of insulin dalna hai. Gene of insulin dalna hai aur ye prove karna hai ki plasmid ke saath saath gene of insulin multiply karta hai. Plasmid ke saath saath gene of insulin multiply karta hai, which means aapka recombination ek successful recombination hai. Aapka recombination एक सक्सेसफुल रिकॉम्बिनेशन है. तो आप क्या करोगे? आप टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस जीन ऑफ पीबीआर 322, ये देखना कौन सा जीन है, टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस जीन, उसके अंदर एक साइट है बैम एच वन साइट. तो बैम एच वन साइट से के ऊपर आप बैम एच वन डालो एंड बैम एच वन से प्लाज्मिड को ब्रेक करो और उसके अंदर डाल दो जीन फॉर इंसुलिन. जीन फॉर इंसुलिन उसमें डाल दो. जीन फॉर इंसुलिन बैम एच वन साइड के अंदर आपने डाल दिया. ये समझ में आया ऑल ऑफ यू? तो व्हाट हैव वी यूज्ड? बैम एच वन एंजाइम टू कट विद जीन टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस जीन. Tetracycline resistance gene. And what have we inserted here? Gene for insulin. Gene for insulin dal diya. Now check this very importantly. Ki sir, humne ab kya kiya? Sir, ye hai bacteria. Without any plasmid, ampicillin dala, to bacteria will die. Tetracycline dala, bacteria will die. हाँ या ना? Because बैक्टीरिया में ना एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस है ही नहीं. अब हमने डाला बैक्टीरिया में PBR 322. उसमें एम्पिसिलिन रेजिस्टेंस जीन भी है, उसमें टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस जीन भी है. एम्पिसिलिन रेजिस्टेंस जीन भी है, टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस जीन भी है. एम्पिसिलिन रेजिस्टेंस भी है, tetracycline resistance gene bhi hai. And now
उसके ऊपर समझो ये ओ रहा है और ये ओ रहा है, मैच हो गए और मल्टीपल कॉपीज ऑफ प्लाज्मिड्स बनने लगे, समझो पांच कॉपी बनी, तो वी आर हैविंग 1, 2, 3, 4, 5 कॉपीज ऑफ सेम प्लाज्मिड ऑफ फॉर्म। सो कॉपी नंबर कितना हुआ? 5। उसका मतलब क्या है? ओराय मैच हुआ और ओराय ने कितना कॉपी नंबर बनाया? 5 कॉपी नंबर। तो ओराय 5 कॉपी नंबर बनाता है। अभी आपको व्हाट इज दिस फिनोमेनन कॉल्ड? ट्रांसफॉर्मेशन। इसे क्या कहते हैं? ट्रांसफॉर्मेशन। अभी आपको कैसे मालूम कि ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है कि नहीं हुआ है? टेस्टेड विद एम्पिसिलिन एंड टेट्रासाइक्लिन। पुट ओवर इट एम्पिसिलिन। If you remember, there is ampicillin resistance gene. So bacteria will survive because of ampicillin resistance gene. Put over it tetracycline. Put over it tetracycline because of tetracycline resistance gene. Tetracycline dala, to bhi bacteria will survive. So what has ampicillin resistance gene and tetracycline resistance gene which survive in presence of ampicillin tetracycline called as? These are called as selectable markers. These are called selectable markers. And that means transformation is a successful transformation. Transformation is a successful transformation. So, ye plasmid ka ORI match ho raha hai. Plasmid ka ORI aur bacteria ka ORI match ho raha hai. And plasmid replicate हो रहा है और उसके 5 कॉपी नंबर आते हैं, means transformation successful हो गया है, bacteria ने plasmid को accept कर लिया है। अभी golden words, now we got tetracycline resistance gene using BAMH1 and we put the gene of insulin in it. तो जीन फॉर इंसुलिन अब टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस जीन को कट करके डाल दिया है इसमें। नाउ टेल मी वन थिंग, विल टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस जीन प्रोड्यूस एंजाइम फॉर टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस? नो, इट वोंट प्रोड्यूस, मर जाएगा वो टेट्रासाइक्लिन। नहीं, विल दिस जीन now produced by transcription translation protein which causes tetracycline resistance? No. उसके अंदर हमने डाल दिया है gene for insulin, कट करके gene for insulin डाल दिया है। So this is called insertional inactivation. Insertional inactivation of tetracycline resistance gene. Insertional inactivation of tetracycline resistance gene. उसका मतलब क्या? हमने tetracycline resistance gene में insert कर दिया है, gene for insulin को insert कर दिया है, उससे टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस जीन इनएक्टिवेट हो गया है। तो टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस जीन में इंसर्शन ऑफ जीन ऑफ इंसुलिन की वजह से टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस जीन इनएक्टिवेट हो चुका है। सो दिस इज कॉल्ड इंसर्शनल इनएक्टिवेशन। अभी ये प्रूव करना है कि ये वाला प्लाज्मिड हमने डाला, ये वाला प्लाज्मिड हमने डाला। अब ध्यान से, दिस इज प्लाज्मिड विद एम्पिसिलिन रेजिस्टेंस जीन और टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस जीन के अंदर जीन फॉर इंसुलिन, टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस जीन में जीन ऑफ इंसुलिन ये डाल दिया है। नाउ हाउ डू वी नो कि बैक्टीरिया रेप्लिकेट हो रहा है? हो रहा है मैच हो रहे हैं एंड प्लाज्मिड का 5 कॉपी नंबर बना, प्लाज्मिड का 5 कॉपी नंबर बना। इन अदर वर्ड, ट्रांसफॉर्मेशन सक्सेसफुल हुआ।
हाउ डू यू नो ट्रांसफॉर्मेशन सक्सेसफुल हुआ? इंसर्शनल इफ द इकोलाई डजंट सर्वाइव बीइंग पुट ऑन टेट्रासाइक्लिन. ट्रांसफॉर्मेशन प्रूव करने के लिए क्या किया? इंसर्शनल इनएक्टिविटी. करेक्ट, एम्पिसिलिन डाला और बैक्टीरिया सर्वाइव हुआ. एम्पिसिलिन डाला और बैक्टीरिया सर्वाइव हुआ मींस ट्रांसफॉर्मेशन सक्सेसफुल ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है. ट्रांसफॉर्मेशन सक्सेसफुल हुआ है. अब ये प्रूव करना है कि हर एक प्लाज्मिड के अंदर जीन ऑफ इंसुलिन मल्टीप्लाई कर रहा है. हर एक प्लाज्मिड में जीन ऑफ इंसुलिन मल्टीप्लाई कर रहा है. इन अदर वर्ड, रिकॉम्बिनेशन सक्सेसफुल हुआ है. रिकॉम्बिनेशन सक्सेसफुल हुआ है. इसके लिए क्या करोगे आप? Put it in tetracycline. और टेट्रासाइक्लिन में डालोगे, will the bacteria survive or die? It will die. Bacteria will die. Why? Because we have caused insertional inactivation of tetracycline resistance gene. हमने tetracycline resistance gene का insertional inactivation किया है. So, in the presence of tetracycline, the bacteria will die. तो हमने दो जीन्स यूज किए. ये गोल्डन वर्ड्स है, एनसीईआरटी में डिटेल में दिया है, ये प्लीज याद रखना. व्हाट द सर्वाइवल इन एम्पिसिलिन प्रूव दैट इट हैज सक्सेसफुली सक्सेसफुल ट्रांसफॉर्मेशन इज प्रूव्ड बाय सर्वाइविंग इन एम्पिसिलिन. व्हाट डज नॉट सर्वाइविंग इन टेट्रासाइक्लिन प्रूव? Successful recombination. Word समझ में आए all of you? Surviving an ampicillin proves कि bacteria का हो रहा है और plasmid का हो रहा है, match हो रहा है और plasmid replicate हो रहा है. उसका 5 copy number बना. यानी प्लाज्मिड सक्सेसफुली रेप्लिकेट हो रहा है. ये किसकी मदद से प्रूव किया? एम्पिसिलिन डाला और बैक्टीरिया सर्वाइव हो गया, तो एम्पिसिलिन रेजिस्टेंस जीन की मदद से एम्पिसिलिन के प्रेजेंस में बैक्टीरिया सर्वाइव हुआ. इट प्रूव्स ट्रांसफॉर्मेशन सक्सेसफुल ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है. बैक्टीरिया सक्सेसफुली ट्रांसफॉर्म हुआ है, बट टेट्रासाइक्लिन के प्रेजेंस में बैक्टीरिया मर जाता है. दैट मींस इंसर्शनल इनएक्टिवेशन ऑफ टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस जीन हुआ है. एंड व्हाट इज दैट कॉल्ड? सक्सेसफुल रिकॉम्बिनेशन. दैट इज कॉल्ड सक्सेसफुल रिकॉम्बिनेशन. गोल्डन वर्ड्स, सर्वाइविंग in ampicillin proves successful transformation, and dying in the presence of tetracycline proves successful recombination. Surviving in ampicillin proves successful transformation. Dying in tetracycline proves successful recombination. Have you all understood this? Everybody, ये बहुत डिटेल में एनसीईआरटी में दिया है, इसे बराबर से पढ़ लेना और याद रखना. Now, this is a very cumbersome method, बहुत मेहनत वाला method है. तो सर, साइंटिस्ट ने और एक टेक्निक की, और एक
सूटेबल मार्कर यूज किया, ये ध्यान से सुनना, ये भी एनसीईआरटी में डिटेल में दिया है। सर ये है बैक्टीरिया, और बैक्टीरिया को अगर आपने ध्यान से अगार अगार पे कल्टीवेट किया, बैक्टीरिया को अगार अगार पे कल्टीवेट किया तो उसकी एक कॉलोनी बनती है, और ये कॉलोनी व्हाइट कलर की होती है, व्हाइट कलर की कॉलोनी होती है। नाउ इस बैक्टीरिया के अंदर हमने एक प्लाज्मिड डाल दिया, प्लाज्मिड, और ये प्लाज्मिड में देयर इज अ जीन विच प्रोड्यूसेस एन एंजाइम कॉल्ड बीटा गैलेक्टोसाइडेस। तो प्लाज्मिड के अंदर व्हाट हैव वी पुट, जीन फॉर बीटा गैलेक्टोसाइडेस, बीटा गैलेक्टोसाइडेस जीन डाल दिया, एंड प्लाज्मिड का ओराय और बैक्टीरिया का ओराय अगर मैच होते हैं, बैक्टीरिया का ओराय और प्लाज्मिड का ओराय मैच होते हैं, और उससे बनती है कॉपी नंबर, से तीन कॉपी नंबर, कॉपी नंबर कितना हुआ, तीन, तो तीन कॉपीज बनी। तो हर एक कॉपी नंबर के अंदर जीन कौन सा रेप्लिकेट हुआ, कौन सा, बीटा गैलेक्टोसाइडेस, जीन फॉर बीटा गैलेक्टोसाइडेस, फॉर बीटा गैलेक्टोसाइडेस आ गया, जीन फॉर बीटा गैलेक्टोसाइडेस आ गया, एंड दिस जीन विल अंडरगो ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसलेशन टू प्रोड्यूस बीटा गैलेक्टोसाइडेस, विल प्रोड्यूस बीटा गैलेक्टोसाइडेस। अब उस बीटा बैक्टीरिया के ऊपर एक क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट डालते हैं, कलरिंग एजेंट, एक कलरिंग एजेंट डालते हैं, और कलरिंग एजेंट के ऊपर बीटा गैलेक्टोसाइडेस वर्क करेगा और कलरिंग एजेंट को बना देगा डेल्फिनी। ये आपके एनसीईआरटी में दिया नहीं है, यू मे रिमेम्बर व्हाट इज द क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट कन्वर्टेड इनटू डेल्फिनी, और डेल्फिनीन की वजह से अगर ये बैक्टीरिया का अगार अगार पे कॉलोनी बनाया, then because of delphinine the colony will appear blue in color, colony will appear blue in color. What does appearance of blue color prove? Transformation. That transformation has successfully taken place. Transformation ho gaya hai, uska matlab बैक्टीरिया ने ओराय ओराय ऑफ बैक्टीरिया एंड प्लाज्मिड मैच हो गए, और प्लाज्मिड ने कॉपी नंबर तीन बना डाली, तीन कॉपी नंबर बना डाली, यानी सक्सेसफुल ट्रांसफॉर्मेशन हो गया है। एंड उसका प्रूफ क्या है, बीटा गैलेक्टोसाइडेस का जीन है तीनों प्लाज्मिड में, इट विल प्रोड्यूस बीटा गैलेक्टोसाइडेस, जो क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट को डेल्फिनिन बना रहा है उससे ब्लू कलर की कॉलोनी आ रही है, विच मींस ट्रांसफॉर्मेशन इज अ सक्सेसफुल ट्रांसफॉर्मेशन, बैक्टीरिया ने प्लाज्मिड को एक्सेप्ट कर दिया है। नाउ व्हाट डू यू डू सर, आप उसी बैक्टीरिया के बीटा गैलेक्टोसाइडेस वाला जो जीन है, in the gene of beta galactosidase you put the gene of insulin ko usme dal do aap, so you have put the gene of insulin in the beta galactosidase gene. Now what will happen to the bacteria, it won't produce blue color, ori match hoga, plasmid ke teen copy number banenge, but now when you put chromogenic substrate will it convert to delphinin, no delphinin nahi banega, kyunki gene of interest ka aapne insertion kiya beta galactosidase ka, so what have we done, we have caused insertional inactivation of the beta galactosidase gene, we have caused
insertional inactivation of the beta galactosidase gene, which means this gene will now get insertionally inactivated. So beta galactosidase nahi banega, and beta galactosidase nahi banega, to chromogenic substrate delphinin nahi banega, to colony kaun se color ki aayegi? White. White color colony. What does appearance of white colony prove? Recombination. Recombination is a successful recombination. Recombination is a successful recombination. Golden words ye neat mein kitni baar pucha hai. What does appearance of blue color colony prove? Transformation. Successful transformation hua hai. What does appearance of white color colony prove? Recombination successful recombination hua hai. And why does colony appear white instead of blue? Kyunki beta galactosidase nikal ke insulin ka gene laga diya usne. So, humne beta galactosidase gene ka kya kiya? Insertional inactivation. Correct. Ye word yaad rakhna. Ye neat mein pucha tha. Ki bacteria, instead of appearing blue, appeared white. It was due to what reason? Due to insertional inactivation of beta galactosidase gene. Colonies appeared white instead of blue due to insertional inactivation of beta galactosidase gene. Humne beta galactosidase gene ka insertional inactivation kiya, isliye colony instead of appearing blue has appeared white. Have you all understood this, all of you? Sir, isko blue-white screening bhi bol sakte hai na? Sorry, beta. Blue-white screening bhi bol sakte hai na isko? Haan, bol sakte hai. Barabar hai. Correct. Chala, good. With that, we have understood it. Then, sir, how do we make the DNA go inside the bacteria? Sir, DNA is hydrophilic. DNA is hydrophilic. It cannot pass through cell membrane. Sir, cell membrane kiski bani hoti hai? Cell membrane is phospholipid bilayer. And that means it is hydrophobic. It is lipophilic or hydrophobic. So, bacteria ka cell wall is lipophilic or hydrophobic. And DNA is hydrophilic. So, hydrophilic, hydrophobic ke andar to nahi ja sakta. So, what are the methods for making a bacteria accept the plasmid? Bacteria ko plasmid accept karna hai. Ek bar bacteria ne plasmid ko accept kar liya, then it is called as a competent host cell. So what is meaning of the word competent host cell? Ability of the bacteria to accept the plasmid is called competence. Ability of bacteria to accept the plasmid is called competence. To uske liye इस प्लाज्मिड के ऊपर आप क्या-क्या टेक्निक यूज करोगे? सबसे पहले पुट कैल्शियम आयंस. कैल्शियम आयंस डालोगे तो बैक्टीरियल सेल के अंदर पोर्स बन जाएंगे. बैक्टीरियल सेल में पोर बनेंगे और बाद में उसको आइस पे डालो. तो आइस पे डालो, बाद में आइस से उससे 42 डिग्री सेल्सियस का हीट शॉक दो, तो हीट करो और हीट के बाद वापस आइस पे डालो. तो आपने पहले कैल्शियम से ट्रीट किया, फिर आइस पे डाला,
फिर 42 डिग्री सेंटीग्रेड का हीट शॉक दिया, वापस आइस पे डाला, तो उससे पोर साइज बड़ी हो जाएगी, बैक्टीरियल सेल वॉल में पोर साइज बड़ी हो जाएगी, एंड द बैक्टीरिया विल पास थ्रू द और द प्लाज्मिड, चाइमेरिक डीएनए रिकॉम्बिनेंट डीएनए विल पास थ्रू द बैक्टीरियल सेल वॉल एंड एंटर इनसाइड द बैक्टीरिया, बैक्टीरिया के अंदर वो प्लाज्मिड आ जाएगा. अनदर टेक्निक इज माइक्रो इंजेक्शन, ये नीट में पूछा गया है. माइक्रो इंजेक्शन इज यूज्ड फॉर एनिमल सेल, तो ये है एनिमल सेल, उसके न्यूक्लियस के अंदर एक नीडल डालते हैं विच इज कनेक्टेड टू अ सिरिंज, एंड नीडल के अंदर यू पुट द चाइमेरिक डीएनए, तो प्लाज्मिड, प्लाज्मिड विद द जीन ऑफ इंटरेस्ट, विद द जीन ऑफ इंटरेस्ट, ये स्ट्रेट अवे एनिमल सेल के अंदर डाला जाता है यूजिंग चाइमेरिक डीएनए, तो इसे माइक्रो इंजेक्शन टेक्निक कहते हैं. दिस इज कॉल्ड माइक्रो इंजेक्शन. और सबसे इंपॉर्टेंटली प्लांट्स के अंदर, एनीबडी नोस प्लांट के अंदर कौन सा टेक्निक यूज करते हैं? बायोलिस्टिक गन, जीन गन, जीन गन. तो ये है सेल वॉल ऑफ प्लांट, उसके अंदर एक गन यूज करते हैं, और वो गन के अंदर एक ये न्यूक्लियस, ये है प्लांट का डीएनए, उसमें एक बुलेट फायर करते हैं, एंड दैट बुलेट इज मेड ऑफ गोल्ड और टंगस्टन कोटेड विद डीएनए. अभी व्हाट इज द चार्ज ऑफ गोल्ड और टंगस्टन? पॉजिटिवली चार्ज. गोल्ड एंड टंगस्टन आर पॉजिटिवली चार्ज. व्हाट इज डीएनए? नेगेटिवली चार्ज. तो गोल्ड या टंगस्टन के पार्टिकल के ऊपर डीएनए कॉइल हो जाएगा, डीएनए कॉइल हो जाएगा अराउंड गोल्ड और टंगस्टन पार्टिकल, बिकॉज गोल्ड इज पॉजिटिवली चार्ज, टंगस्टन इज पॉजिटिवली चार्ज, डीएनए इज नेगेटिवली चार्ज, और ऐसी एक बुलेट को गन में लोड की जाती है, और बुलेट का वो गन का पिस्टन, उसका जो डिसार्मर है उसको पुल किया जाता है हैंडल से, एंड दैट बुलेट इज फायर्ड इनसाइड, एंड दैट इज कॉल्ड एज बायोलिस्टिक और जीन गन. तो बायोलिस्टिक या जीन गन से आप डीएनए को होस्ट सेल के अंदर, प्लांट सेल के अंदर ट्रांसफर करते हैं. वेरी कॉमनली आस्क्ड इन नीड, एनिमल सेल के लिए क्या यूज करते हैं? माइक्रो इंजेक्शन. प्लांट सेल के लिए यूज क्या करते हैं? बायोलिस्टिक गन, जीन गन और जीन गन, ये करते हैं. एंड देन यू वांट टू प्रोड्यूस दिस एंटायर प्रोटीन ऑन अ लार्ज स्केल, तो एक लार्ज स्केल पे प्रोटीन को मैन्युफैक्चर करना है फॉर प्रोड्यूसिंग लार्ज क्वांटिटीज, वी पुट दैट बैक्टीरिया into a bioreactor. So bioreactor jahan 100 to 1000 liters of the culture can be processed. So ye instrument hai which is called as a bioreactor. Ye bioreactor instrument hota hai, uske andar sabse pehle niche se sterile air dali jati hai. And sterile air will go and fill up the entire bioreactor. It is hot air, and hot air will kill all the bacterias. So, dusre bacteria ko maar dala jata hai. Other bacteria are killed by putting in sterile air. It will kill all the bacterias. Then we put in the bioreactor sucrose solution. Sucrose ko dal diya jata hai. And उसमें डालते हैं बैक्टीरिया विद रिकॉम्बिनेंट डीएनए, बैक्टीरिया विद रिकॉम्बिनेंट डीएनए को डाल दिया जाता है. सो ये है बैक्टीरिया डीएनए, ये है प्लाज्मिड, और ये है जीन फॉर इंसुलिन, जीन फॉर इंसुलिन. नाउ
इसमें कौन सा शुगर कौन सा डाला हमने? सुक्रोज. सुक्रोज के प्रेजेंस में बैक्टीरिया विल स्टार्ट मल्टीप्लाइंग एंड प्लाज्मिड विद जीन फॉर इंसुलिन विल आल्सो स्टार्ट मल्टीप्लाइंग. प्लाज्मिड विद जीन फॉर इंसुलिन विल स्टार्ट मल्टीप्लाइंग एंड इस बायोरिएक्टर में डाले जाते हैं अमाइनो एसिड्स, विटामिंस, इलेक्ट्रोलाइट. तो जीन ऑफ इंसुलिन मल्टीप्लाई तो हो रहा है, रिकॉम्बिनेशन तुमने प्रूव किया ऑलरेडी, एंड दैट जीन विल यूज अप अमाइनो एसिड्स और बैक्टीरिया के अंदर अमाइनो एसिड सारे अंदर जाएंगे, जीन ऑफ इंसुलिन से बनेगा अमाइनो एसिड चेन दैट इज इंसुलिन बन जाएगा. और नीचे से ऊपर से एक मोटर लगाते हैं और उसमें फ्लैट ब्लेडेड इंपेलर यूज करते हैं, यानी रोटेटिंग ब्लेड्स यूज होती है. व्हाट इज दैट रोटेटिंग ब्लेड फॉर? ऑक्सीजन टू सर्कुलेट. तो ऑक्सीजन टू सर्कुलेट एंड दैट इज द रीजन इट इज कॉल्ड स्टरिंग टाइप फर्मेंटर. तो ये सबसे कॉमनली यूज कौन सा फर्मेंटर है? स्टरिंग टाइप फर्मेंटर. And what is stirring done for? NEET में पूछा गया है ये. Stirring is for oxygen to freely circulate. Oxygen to freely circulate. And हर एक bacteria के अंदर plasmids using amino acid will produce proteins. And एक side से sucrose डालते रहते हैं और दूसरे side से बैक्टीरिया को निकाला जाता है. एक साइड से सुक्रोज डालते हैं, दूसरे साइड से बैक्टीरिया को निकाला जाता है. दिस इज कॉल्ड अपस्ट्रीम प्रोसेस. अपस्ट्रीम प्रोसेस. तो हमने स्टेराइल एयर डाली, हमने सुक्रोज डाला, हमने विटामिन्स, इलेक्ट्रोलाइट्स, अमाइनो एसिड डाला, हमने बैक्टीरिया डाला, उसमें प्लाज्मिड एंड रिकॉम्बिनेंट डीएनए डाला. बैक्टीरिया की मदद से प्लाज्मिड्स आर मल्टीप्लाइंग एंड अमाइनो एसिड से इंसुलिन बन रहा है. हमने ऑक्सीजन सप्लाई के लिए फ्लैट ब्लडेड इंपेलर्स को घुमाया, स्टरिंग टाइप फर्मेंटर यूज किया एंड बैक्टीरिया के अंदर इंसुलिन बना. दिस इज कॉल्ड अपस्ट्रीम प्रोसेस. अपस्ट्रीम प्रोसेस. अब बैक्टीरिया को फर्मेंटर से निकाला जाता है, बैक्टीरिया को फर्मेंटर से निकाल देते हैं. एंड वंस द फर्मेंटर में से बैक्टीरिया निकाल देते हैं, बैक्टीरिया में से इंसुलिन, इफ यू रिमेंबर ये है बैक्टीरिया, ये है प्लाज्मिड और उसके अंदर इंसुलिन की चेन्स है, उसके अंदर इंसुलिन की चेन्स है. सो बैक्टीरिया को तोड़ा जाता है, उसमें इंसुलिन सेपरेट करके प्योरिफाई करते हैं. And what is separation and purification of the product called as downstream process? So, ये ना NEET में पूछा गया है, 2019 NEET paper they had asked us. 2019 NEET paper. What was making of insulin called? Upstream process. Making of insulin was called upstream process. What is separating insulin or the desired product from the bacteria and purifying it called downstream. फिर उसे suitable preservatives के साथ mix करते हैं, clinical trials किए जाते हैं, strict quality control test की जाती है. So उसे सब को downstream process कहते हैं. कि for example अब bioreactor में सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने कोविशील्ड वैक्सीन बनाया, भारत बायोटेक ने कोवैक्सिन वैक्सीन बनाया, सेम मेथड है, इट इज इन बायोरिएक्टर. तो बड़े बड़े बायोरिएक्टर में कोविशील्ड और कोवैक्सिन वैक्सीन बनाए जाते हैं. व्हाट इज दैट मेकिंग ऑफ वैक्सीन कॉल्ड? अपस्ट्रीम प्रोसेसिंग. फिर बैक्टीरिया वो सेपरेट और प्यूरिफाई किया जाता है कोरोना का वैक्सीन. व्हाट इज दैट कॉल्ड? डाउनस्ट्रीम प्रोसेस. फिर उसको सूटेबल प्रिजर्वेटिव्स के साथ डाला जाता है और उसके क्लिनिकल ट्रायल हो रहे हैं,
सुना है कोविशील्ड का क्लिनिकल ट्रायल हो चुका है, लेकिन कोवैक्सिन अभी भी फेज 3 ट्रायल में चल रहा है, और फेज 3 ट्रायल खत्म होने के बाद उसकी एफिशिएंसी पता चलेगी, स्ट्रिक्ट क्वालिटी कंट्रोल टेस्ट किया जाएगा कि कोविशील्ड और कोवैक्सिन की एफिशिएंसी कितनी है। सो व्हाट इज ऑल दैट प्रोसेस, कलेक्टिंग इट, टेस्टिंग इट, क्वालिटी कंट्रोल, क्लिनिकल ट्रायल, ऑल दैट इज कॉल्ड एज द डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग। चलो, डिड यू ऑल अंडरस्टैंड दिस? सबको समझ में आया? चलो गुड, इसे प्लीज ध्यान से पढ़ना एनसीईआरटी बुक में, ये चैप्टर बहुत डिटेल में दिया है एनसीईआरटी में, रीड इट वेल एंड प्लीज गिव द वाइवा फॉर दिस चैप्टर। आई रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू टू गिव द वाइवा फॉर दिस चैप्टर। दिस इज एन इंपॉर्टेंट चैप्टर, इसमें मार्क्स बहुत जाते हैं स्टूडेंट्स के। चलो, टेक केयर बेटा, गॉड ब्लेस यू। सर। हाँ बेटा।